बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गाड़ी है वोल्क्सवैगन टूरेग 2007 मॉडल। ये गाड़ी में ये इशू आ रहा था कि ये गाड़ी 20 मिनट 30 मिनट चलने के बाद ना गाड़ी बंद हो जाती थी। ठीक है, गाड़ी झटके भी लेती थी और गाड़ी बंद हो जाती थी। तो जब मैंने इसको डायग्नोस किया तो ये कोड आ रहे थे दो, ये इसके कोड आ रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, ये इसके कोड आ रहे हैं P0068 P0101। ये गाड़ी चलते हुए झटके ले रही है। ठीक है ना, ये कोड मैंने क्लियर किए हैं, कोड क्लियर हो गए हैं गाड़ी के। तो ये गाड़ी चलते हुए झटके ले रही है। अभी मैं इसका जो फॉल्ट है आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये इसका वैक्यूम पाइप है, वैक्यूम, ठीक है ना, ये टूटा हुआ है, ये इधर लगता है। एक मिनट में आपको दिखाता हूँ, ये टूटा हुआ है। अभी ये मैं पाइप इधर नया लगाऊंगा। P0101 और P0068, ठीक है ना, दो कोड आ रहे थे ये। तो ये दोनों कोड अब क्लियर कर दिए हैं मैंने। ठीक है ना, अभी देखो नो फॉल्ट शो कर रहा है। ये आप देख रहे हैं ना, वैक्यूम पाइप जो लगा हुआ है ना, ये वैक्यूम पाइप, ये मैंने अभी नया डाला है। ठीक है ना, ये टूटा हुआ था। ठीक है, ये पाइप टूटा हुआ था, अभी मैंने नया पाइप डाल दिया है। ठीक है ना, अभी मेरी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह बंद नहीं हो रही। पहले 20 मिनट तक 25 मिनट तक बंद हो जाती थी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी चालू है, अभी अल्हम्दुलिल्लाह बंद नहीं हो रही।